शिकस्तगी में भी क्या शान है अमारत की के देखने को इसे सर उठाना पड़ता है कला रामकोट रामकोट की तारीख मुतनाज़ा है मगर गालिब तहकीक यह है कि यह कला पांचवीं सदी के अवाइल में तामीर हुआ था एक रवायत यह भी है कि यह कला गखड़ों के सरदार राजन ने बनाया था गखड़ एक जंगजू कौम थे और कलों की तमीर और तजीनों आरइ के फन में यकता थे। पर मुसलमानों का तसल्लुत हुआ तो किला में महराबी दरवाज़ों की सूरत में मुस्लिम तर्ज तमीर का इजाफा हुआ फिर डोगरा राजा ने उसकी फसील तमीर करवाई उस जमाने के किले की जंगी नुकत नज़र से की गई बेहतरीन तमीर आज के ज़माने में उसकी तनहाई और सामानी का सबब बन गई। किले तक पहुंचने के तीन रास्ते हैं गुजर खान के गांव पलीना से बजरीयाई कश्ती ददियाल से बजरीयाई कश्ती या फिर मंगला डैम के बोटिंग क्लब की मोटर बोट से उस तक पहुंचा जा सकता है रामकोट का ये पुरसकों कला जो कि एक बुलंद पहाड़ी पर तामीर किया गया था तकरीबन 400 सीढ़ियां चढ़कर हम इस दाहिने दरवाजे पर पहुंचते हैं इससे गुजरकर अंदर दाखिल हों तो दाई जानब दो तालाब हैं जो कि पुख्ता तो हैं मगर अब खुश्क हैं कले को और बैरूनी हमलों से महफूज रखने के लिए फसील के में सिर्फ ये एक ही दरवाजा है और यह दरवाजा दो पहरे के मीनारों के दरमियान मौजूद है जनूबी तालाब बड़ा है और इसका पानी पीने के लिए इस्तेमाल होता था शमाली तालाब छोटा है इसका पानी नहाने या काम आया करता था इन तालाबों में बारिशों का पानी जमा किया जाता था किले की फसील 50 फुट बुलंद है जिसमें तोपों के इस्तेमाल के लिए रोज़न बने हुए हैं पर तवज्जो दी जाए तो साबित होता है कि किला हिफाजती से बहुत सोच समझ कर बनाया गया था उसकी मरकजी फसील में जा बजा बुरज हैं जो वॉच टावर्स का काम देते थे यहाँ पर वॉचमैन मौजूद होते थे जो कि दुश्मन की नकलो हरकत पर नजर रखते थे उसके साथ ही थोड़ा आगे जाएं तो किले के वसी सहन में एक तरफ दो और दूसरी तरफ चार कमरे मौजूद थे जिनमें से सिर्फ दो कमरों के आसार मौजूद हैं और बाकी के चार कमरे मुनहदिम हो चुके हैं इन दोनों कमरों की छतें गिर चुकी हैं एक कमरे में एक मेहराब है जबकि दूसरा कमरा दो मेहराबों पर मुश्तम है नाजिन कहा यह जाता है कि यह किला किसी पुराने मंदिर की जगह पर बनाया गया है किले में खुदाई के दौरान पाँचवीं सदी के असरा भी मिले हैं यह किला गुजा बरसों में बहुत से हाथों में रहा है गोया इस किले ने सिख और मुसलमान दोनों के हाथों में और वाइश और किला बंदी देखी है खूबसूरती में अपनी मिसाल आप थे लेकिन वक्त की कीरीफी ने उनको भी खस्ता हाल कर दिया है। ये कमरे मुहाफजों के इंचार्ज जिसे के हिसाब से दारोगा कहा जाता है कि रिहायश के तौर पर इस्तेमाल होते थे कले के ऊपर की जानब जाएं तो एक अमारत मौजूद है जिसके शवायद बताते हैं कि शायद यहाँ कभी मंदिर हुआ करता था जाता है कि उन्नीस की दहाई में जब इस कले को दरियाफ्त किया गया तो इस कले में मूर्तियों के सर और शिवलिंग मौजूद था लेकिन 2005 के जिलजिले में ये सब चीज़ें तबाह हो गई और अब यहाँ सिर्फ मंदिर के आसार ही मौजूद हैं कश्मीर के दूसरे किलों की तरह तारीख़ में तो ख़ास मुकाम हासिल नहीं कर सका मगर उसकी बहाली पर तवज्जो दी जाए तो यह एक बड़ा सियाती मुकाम बन सकता है